दोस्तों आज मेरे पास ये 4.1 का होम थिएटर रिपेयर के लिए आया हुआ है और इसका प्रॉब्लम है कि इसका ट्यूटर में आवाज़ नहीं आती, बाकी सब चलता है, ऊपर भी चलता है। अभी मैं आपको दिखाऊंगा, आप समझ जाएंगे अच्छे से। आप देख पा रहे हैं दोस्तों, इसका जो ऊपर है वो चल रहा है लेकिन उसका ट्यूटर काम नहीं कर रहा। तो अभी हम इसको ही रिपेयर करेंगे दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो मैंने इसे खोल लिया है, इसका सर्किट निकाल लिया है। अभी आप देख सकते हैं इसके अंदर वायरिंग जो है वो बिल्कुल सही है क्योंकि वायर नहीं टूटा हुआ है। तो हम क्या समझेंगे अभी, ये देखिए दोस्तों, अभी हम सर्किट में देखेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पहला वाला जो आईसी है हमारा, आईसी TDA 2030A, वही दोस्तों आईसी ख़राब हो गया है। उसको हम चेंज करेंगे तो ये वाला ठीक हो जाएगा। तो इसको हम चेंज करने वाले हैं अभी दोस्तों। सबसे पहले तो हमें इसको निकाल लेना पड़ेगा। निकालने के लिए दोस्तों आपको सोल्डरिंग आयरन की मदद लेना पड़ेगा, आपको पता ही है। थोड़ा सा यहाँ पे अगर पेस्ट लगाएंगे वैसे भी अच्छे से निकल जाएगा। तो सबसे पहले तो मैं इसको निकालूंगा दोस्तों, उसके बाद मैं आगे का प्रोसेस आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले निकाल लेता हूँ इसको मैं। और दोस्तों पिछले वीडियो में इतना सारा प्यार देने के लिए यार दोस्तों बहुत ही धन्यवाद आपको। मुझे बहुत अच्छा लगा, पिछले वीडियो में व्यूज़ भी इतना आया दोस्तों और इतना ज़्यादा प्यार आप लोगों ने दिखाया दोस्तों। ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए। आप में से 99% लोगों ने दोस्तों सब्सक्राइब नहीं किया, सिर्फ 0.5% लोगों ने सब्सक्राइब किया है, मैंने देखा हुआ है दोस्तों। ये आपको दिखा सकता हूँ मैं अगर आप चाहे तो। और दोस्तों अगर आप सपोर्ट नहीं करेंगे दोस्तों हम आगे भी नहीं बढ़ पाएंगे। इतना मेहनत लगती है दोस्तों वीडियोस बनाने में। आप सपोर्ट कीजिए दोस्तों, क्योंकि हमें भी थोड़ा सपोर्ट मिलेगा तो हम भी ऊपर जा सकते हैं। पिछले वीडियो में जैसे यार सपोर्ट किया था आप लोगों ने, आगे भी करते रहिए, यही उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप सबसे। तो अभी मैं इसको निकाल लूँगा दोस्तों और निकालने के बाद आगे का प्रोसेस मैं आपको दिखाऊँगा। धीरे धीरे आप देखते रहिए, ये बहुत ही आसान है इसको निकाल के ठीक करना। तो जो ऑडियो आईसी है दोस्तों मैंने इसको निकाल लिया है। आप देख सकते हैं ये पूरी तरह जल गया था। अभी हम क्या करेंगे, इसमें एक नया आईसी लगाएंगे जो होगा या TDA 2030। मैंने आपको पहले ही बताया है, मैं आपको अभी दिखाऊंगा ये कैसा होता है। ये देखिए ये तो पूरी तरह जल गया है। इसके जगह पे अभी हमें नया वाला लगाना पड़ेगा तभी काम करेगा ऑडियो आईसी। ये जो है ये देखिए TDA 2030A आईसी है। आप दुकान में जाएंगे ये बोलेंगे तो चलेगा। कभी कभी मिलता है दोस्तों हमें D2030A, वो भी सही है, इस पे गलत कुछ नहीं है। सिर्फ आखिरी वाला जो A है उसको आपको देखना है, वो सही होना चाहिए तभी आपका काम हो जाएगा। ये मेरा TDA है, आपके पास D भी हो सकता है लेकिन काम ज़रूर करेगा, लेकिन आखिर में आपको A ज़रूर देखना है। तो अभी हम क्या करेंगे, इसको अच्छे से फिक्स कर देंगे और फिक्स करने के बाद आगे का प्रोसेस भी आपको दिखाऊंगा कि ये अच्छे से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। दोस्तों ये अच्छे से काम करना चाहिए क्योंकि यही हमारा ऑडियो आईसी है जो काम करेगा। ट्यूटर में यही लगेगा। तो आगे मैं आपको दिखाता हूँ इसको लगाने के बाद। तो मैंने जो है आईसी लगा दिया है दोस्तों। ये आप देख सकते हैं इसका बेस टर्मिनल मैंने हीट सिंक में लगाया और बाकी का टर्मिनल तो सर्किट में सोल्डर कर दिया। तो अभी हमको चेक करना है कि इस पर प्रॉपर साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा, इसका ट्यूटर कम कर रहा है कि नहीं कर रहा दोस्तों। और अभी हम इसको चेक करेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले मैं ट्यूटर को लगा दूंगा इसमें और उसके बाद पावर ऑन करके मैं आगे आपको दिखाऊंगा साउंड इसका कैसा आ रहा है। इसका 4 ट्यूटर है, मैंने सिर्फ 2 ही लगाया है अभी, तो बाद में मैं बाकी का लगा के आपको दिखा दूंगा। अभी इसका साउंड मैंने ऑन कर दिया है, तो अभी हम गाने को भी चला देंगे।
आप देख सकते हैं दोस्तों हमारा ट्यूटर जो है अच्छे से काम कर रहा है और ये देख सकते हैं हमारा जो आईसी है ये भी प्रॉपर तरीके से वर्क कर रहा है। आप चाहे तो इस पर हीट सिंक पेस्ट भी लगा सकते हैं, मैंने नहीं लगाया क्योंकि मेरे पास नहीं है। हीट सिंक पेस्ट अगर थोड़ा सा लगा देंगे आप, इसका लॉन्ग लास्ट करेगा, तो मैंने अभी नहीं लगाया क्योंकि मेरे पास नहीं है। हमारा 4.1 होम थिएटर ठीक हो चुका है दोस्तों, और आपको अगर अच्छी लगे दोस्तों तो सब्सक्राइब करना, और मिलता हूँ आपको एक और न्यू वीडियो के साथ अगले वीडियो पे। तब तक के लिए गुड बाय।